Hello, my dear students, and all of you, my dear lovely friends, all NDA CDS aspirants. Particularly, this is CDS PYQ 2020 ka second exam jo hua tha. Unme physics part abhi hum log dekhne ja rahe hain. So let's see 11 questions jo physics ke aaye the. वो सब अभी हम लोग तुरंत तुरंत जल्दी जल्दी से डिस्कस करने जा रहे हैं. क्वेश्चन नंबर वन में जो बात कह रहा है, द लीनियर मोमेंटम ऑफ अ मूविंग ऑब्जेक्ट गेट्स डबल्ड. यानी कि अगर लीनियर मोमेंटम डबल हो जाता है किसी मूविंग ऑब्जेक्ट का बिकॉज ऑफ एप्लीकेशन ऑफ फोर्स, तो व्हाट विल हैपन टू काइनेटिक एनर्जी. काइनेटिक एनर्जी का क्या हो जरूरत है काइनेटिक एनर्जी और लीनियर मोमेंटम के बीच के रिलेशन के इज इक्वल टू पी स्क्वायर बाई टू एम. और ये हमें बड़े आसानी से डिराइव हो जाता है. इनिशियल मोमेंटम पी है तो बाद का मोमेंटम ट्वाइस ऑफ पी है बिकॉज ये क्वेश्चन में ही गिवन है डबल होने का. तो काइनेटिक एनर्जी अगर इनिशियल के है तो बाद का क्या होगा. तो अगर हम इस चीज़ को देखते हैं K2 by K1 मास के बारे में कुछ भी बात नहीं कही गई है, मतलब मास में कोई चेंजेस नहीं है. तो इस वजह से हेयर M2 और M1 तो कैंसिल हो ही जाएगा. एंड देन रिक्वायर्ड काइनेटिक एनर्जी रेशियो जो है फिर P2 और P1 होल स्क्वायर के रेशियो यहाँ के बाद 4P² / T². सो हेंस काइनेटिक एनर्जी विल बी इंक्रीज्ड बाय 4 times. ऑप्शन नंबर बी. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2. दिस क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट ग्रेविटेशनल फोर्स. क्वेश्चन में बात की गई है कि अगर उन दोनों पॉइंट मासेस के बीच का जो डिस्टेंस है इंक्रीज कर दी गई है बाय 2 times, तो ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन देम पे क्या फर्क पड़ेगा. लेट्स सी. न्यूटन्स लॉज ऑफ ग्रेविटेशन के हिसाब से एफ इज इक्वल टू जी एम वन एम टू बाई आर स्क्वायर और प्रीवियस एंड बाद का फोर्स अगर हम इन दोनों को रेशियो निकालते हैं तो जी एम वन एम टू तो कैंसिल होता नज़र आ ही रहा है. आर वन एंड आर टू स्क्वायर आर टू की जगह पे ट्वाइस ऑफ आर वन वी ऑब्टेन एफ टू बाई एफ वन इज इक्वल टू 1/4. सो हेंस एफ टू इज इक्वल टू एफ वन बाई 4. ऑप्शन नंबर डी. तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर. और इस क्वेश्चन में विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूट्रॉन्स इज नॉट करेक्ट. मतलब न्यूट्रॉन के कौन से प्रॉपर्टी जो गिवन है आउट ऑफ दीज 4 जो करेक्ट नहीं है. न्यूट्रॉन मास इज ऑलमोस्ट इक्वल टू प्रोटॉन मास. ये सही है ही. न्यूट्रॉन्स पोजेस 0 charge. ऑफकोर्स दे आर इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल. Neutrons are located inside the atomic nuclei. This is also true. Neutrons revolve around the nuclei. This is absolutely wrong because neutrons are located inside the nucleus. Or neutrons to kabhi bhi ye revolve nahi karte. Rather, electrons revolve around the nucleus in planetary orbits. Option number D is correct. Question number 4. Which one of the following statements with regard to the ultraviolet light is not correct? Ultraviolet light is electromagnetic waves, electromagnetic spectrum ka hissa hai. It is an electromagnetic wave, of course. It can travel through vacuum, definitely. Sound hi travel nahi kar paate. It is a longitudinal wave, no, never. Because any electromagnetic spectrum is transverse in nature. Longitudinal wave wala statement absolutely wrong hai. Its wavelength is shorter, smaller than that of visible light. Of course, it is also
true. Already have written an ultraviolet light and other part of electromagnetic spectrum are transverse waves. So option number C, C. Then question number 5. If the speed of light in air is represented by C and the speed in a medium is V, then the refractive index of the medium can be calculated using the formula. हमें recall करने की ज़रूरत है, refractive index define की जाए तो mu is equal to C upon V, where mu is refractive index of the medium, vacuum, and V is the speed of light in the medium, जिसका refractive index mu है. Option number B is clear cut. Then here comes, which of the following lenses will bend the light rays through largest angle? From the formula, B is equal to 1 upon F. Basically, lens maker's formula, 1 upon F is equal to mu minus 1 multiplied by 1 by R1 minus 1 by R2 hota hai. And moreover, 1 upon F is B also. So power, so from this equation, P and mu are appearing. They are directly proportional to each other. So hence, P in D is proportional to Ri mu, which signify the bending through larger angle. Hence, जितना ज़्यादा पावर उतना ही ज़्यादा म्यू. यहाँ पे पावर सबसे ज़्यादा प्लस 2.5 डी है, तो इन्हीं की भी बेंडिंग होनी चाहिए. एंड देन क्वेश्चन नंबर 7. अ ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 40 सेंटीमीटर फ्रॉम अ कन्वर्जिंग लेंस ऑफ फोकल लेंथ 25 सेंटीमीटर. द इमेज ऑब्टेन्ड इन द स्क्रीन इज, हमें रिकॉल करने की ज़रूरत है, कन्वर्जिंग लेंस मतलब कॉन्वेक्स लेंस, फोकल लेंथ 25 सेंटीमीटर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर इज द पॉइंट एट 50 सेंटीमीटर. अकॉर्डिंग टू द डेटा, ऑब्जेक्ट इज प्लेस बिटवीन सी एंड एफ, सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड एफ. ये हमने क्लियरली देखा कि तब ऐसे केस में रियल इमेज भी बनती है, इन्वर्टेड बनती है, एम इज ग्रेटर देन 1, मैग्नीफाइड भी है, एंड वी इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 2f. सो बड़े आराम से हम लोग इस टेबल को रेफरेंस मानते हुए ये बात लिख सकते हैं, व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन सी एंड एफ देन इमेज विल बी इन्वर्टेड, रियल एंड मैग्नीफाइड. सो ऑप्शन नंबर C. Moving on to question number 8. When a light ray light enters into glass medium from water at an angle of incidence 0 degree, what would be the angle of refraction? Agar angle of incidence agar 0 degree hai, matlab incident ray जो चल रही है वो अलोंग द नॉर्मल चल रही है, तो ऐसे केस में रिफ्रैक्टेड रे भी सेम डायरेक्शन में कंटिन्यू करती रहेगी अपनी मोशन को, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन विल बी आल्सो जीरो डिग्री. क्वेश्चन नंबर 9. विच वन ऑफ द फॉलोइंग फिनोमेना वेरीफाइज द फैक्ट दैट लाइट ट्रेवल्स मच फास्टर देन साउंड? यस ऑफ कोर्स थंडरस्टॉर्म इज द राइट ऑप्शन, क्योंकि lightning appears first because speed of light is very large as compared to the speed of light. Agar aap dhyan do to speed of light is 3 into 10 raised to 8 meter per second, whereas speed of sound is approximately 332.5 मीटर पर सेकेंड. थंडर स्टॉर्म में ही ऐसी बात हो सकती है, सो राइट ऑप्शन इज सी. एंड क्वेश्चन नंबर 10. विच वन ऑफ द फॉलोइंग कॉम्बिनेशन ऑफ सोर्स एंड स्क्रीन वुड प्रोड्यूस शार्पेस्ट शैडो ऑफ एन ऑब्जेक्ट?
a point source and an OPEC screen, an extended source and an OPEC screen, point source and a transparent screen, an extended source and a transparent screen. तो हमने यहाँ पे आंसर के लिए लैंग्वेज थोड़ा सा ज़रूर मेंशन करा है. फॉर प्रोड्यूसिंग शार्पेस्ट शैडो ऑफ एन ओपेक ऑब्जेक्ट ऑप्शन ए इज द रिक्वायरमेंट कंडीशन. पॉइंट सोर्स एंड एन ओपेक स्क्रीन. क्वेश्चन नंबर 11 पे जाने के पहले थोड़ी सी बेसिक थ्योरी दे दिया हमने. मैंने सोचा कुछ थोड़ा सा और आप नॉलेज इन्हेंस कर लें. तो शैडो, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट, इन सब बातों से रिलेटेड देर आर सम बेसिक फंडामेंटल्स आई हैव लिस्टेड हियर. तो आप इसे गो थ्रू हो सकते हैं मी बाई. क्वेश्चन नंबर 11 दैट इज लास्ट फ्रॉम द कलेक्शन. विच वन अमंग द फॉलोइंग इज अ नॉन कॉन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. ऑफकोर्स यहाँ पे पेट्रोलियम, कोल, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, सोलर एनर्जी. द आंसर वुड बी सोलर एनर्जी because you can see here also non-conventional sources of energy, bioenergy, solar energy, wind energy, tidal energy, energy from urban waste. So hence option D is correct. Hence चलिए अब मिलते हैं next video में. तब तक बाय. सी यू. टेक केयर.